बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आए हैं अपनी असाइनमेंट कंप्लीट करने जो कि फिजियोलॉजी सब्जेक्ट की तरफ से हमें दी गई है और 4 मेथड्स हैं। मेनली जो सबसे पहले हम करने जा रहे हैं वो है विजुअल इंस्पेक्शन मेथड और इसमें हम ल्यूमिनेशन साइकिल इसके काउंट करेंगे। आइए आपको दिखाते हैं। एक मिनट पीलो से और जैसे मैं वीडियो अब हम कर रहे हैं इसके साथ पैल्पेशन मेथड। इसके अंदर हम अपनी फिस्ट इसके पैर नंबर फोसा पे रखेंगे और इसके अंदर एलिमिनेशन या जितने भी उबार आएंगे वो हम इसके देख के उसके बाद हम इसको ऑब्जर्व करेंगे। इसके साथ करने जा रहे हैं एस्कल्टेशन मेथड और अब आप दिखाते हैं। ये हमारे पास र्यूमिनेशन ऑब्जर्वेशन मेथड है और एनिमल इसके अंदर रिगर्जिटेशन के बाद स्वालो कर रहा है। हमें फिजियोलॉजी की असाइनमेंट दी गई थी जिसमें हमें र्यूमिनेशन बेसिकली हमने ऑब्जर्व करनी थी उसके अंदर। और र्यूमिनेशन ऑब्जर्व करने के 4 हमारे पास मेथड्स होते हैं और हमने सबसे पहले विजुअल इंस्पेक्शन मेथड किया, उसके बाद हमारा पैल्पेशन मेथड था, तीसरा एस्कल्टेशन था और चौथा था र्यूमिनेशन ऑब्जर्वेशन मेथड। सबसे पहले हमने किया विजुअल इंस्पेक्शन मेथड जिसके अंदर हम सिर्फ खड़े होके जानवर को दूर से देखते हैं कि क्या इसके अंदर र्यूमिनेशन हो रही है, स्लो रेट पे है या एक स्पेसिफिक पेस पे है या फिर ज़्यादा है। और जो होता है उसके बाद हमारे पास पैल्पेशन मेथड, उसके अंदर हम अपनी फिस्ट से अपने एक्सपीरियंस से उसके पैरल नंबर फोसा पे अपना राइट हैंड पुट करते हैं और देखते हैं कि जो इसकी र्यूमिनेशन है वो किस तरह से हो रही है और कितनी दफ़ा इसकी र्यूमन के ऊपर उबार आता है। और तीसरा जो मेथड है वो है एस्कल्टेशन मेथड जिसके अंदर हम र्यूमन की गर्गलिंग सुनते हैं, उसको स्टेथोस्कोप की मदद से स्टेथोस्कोप उसके पैरल नंबर फोसा के अंदर और उसकी जो है जितने र्यूमन के उबार आते हैं और गर्गलिंग, ये दोनों चीज़ें हम उसके अंदर ऑब्जर्व करते हैं। और जो चौथा मेथड होता है उसके अंदर हम करते हैं र्यूमिनेशन ऑब्जर्वेशन मेथड। मतलब जब जानवर रिगर्जिटेशन कर रहा है, उगाली की स्टेट में है, तब हम इसके अंदर ऑब्जर्व करते हैं कि ये कितनी दफ़ा कितनी देर में वापस उगाली लेके आ रहा है और उसके बाद कितनी दफ़ा गूंद भरता है। और एक गूंद और दूसरे गूंद के दरमियान जो कड उसके अंदर वापस जा रहा है उसके जो दरमियान में जो टाइम आ रहा है वो 1 मिनट में तकरीबन, जिसको एक स्पेसिफिक पेस कहा जाता है, वो 2 दफ़ा होता है। मतलब 1 मिनट में 2 दफ़ा कड को उसको